हाय दोस्तों, कैसे हो आप। ये देखो कि हमारे ब्रिज पे से कितने सारे वाहन निकल रहे हैं। ये देखो, वाव। ये देखो, एक वाहन ऊपर चल रहा है और एक वाहन नीचे चल रहा है। ये देखो, वाव। ये देखो, ये कितनी सारी जीप है, कार है। ओ भैया, हमारा ब्रिज मत तोड़ देना, आराम से निकलो एक एक करके। ओ ये तो कैसे फंस गए पूरे। ये देखो, धीरे धीरे ऐसे करके निकल गए। ये देखो, हमारी ट्रेन में झुक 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 चल रही है। अरे यहाँ पर तो बहुत बड़ा नाला है। ये देखो, यहाँ पर से भी वाहन जा रहे हैं। ये देखो, कितने सारे रोड है। एक बीच वाला रोड और एक साइड वाला रोड और एक कीचड़ वाला रोड। देखो, सब भरे हुए हैं। अरे ये क्या, इतना बड़ा ट्रक जा रहा है ब्रिज पे। कभी ये हमारा ब्रिज टूट नहीं जाए। ओ देखो, कितना सारा फल फ्रूट लेके जा रहा है। ओ आराम से चलना, अरे आराम से चलना, गिर मत जाना। ओ गिर मत जाना, आराम से। ओ तेरी, ये तो गिर गया। ओ नो, उसके सारे फल भी गिर गए। वो देखो, यहाँ से तो दूसरा ट्रक भी आ रहा है। अरे टक्कर मत कर लेना, आराम से जाओ। ओ इनकी तो टक्कर हो गई। चलो ये देखते हैं अंकल किसको फोन लगा के बुला रहे हैं। ओ अच्छा, जेसीपी को बुलाया था। ये देखो, जेसीपी आ गई। अब ये देखो, अब ये कर सकती है ये काम। तो ये देखो, वाह, ये तो उठा रही है। ये देखो, हमारे ट्रक को जेसीपी ने उठा दिया। ये देखो, अब इसको भी उठाएगी, इस ट्रक को भी उठाएगी। वाह, चलो इसको उठाते हैं। ये देखो, इस डंपर को भी उठा दिया। वाह, ओ इसके तो सारे अंगूर गिर गए। चलो इसके अंगूर और इनके फल, चलो उनके पास दे देते हैं। ये देखो, इस ट्रक के सारे फल जेसीपी ने उसको दे दिए हैं। चलो अब ये देखो जा रही है। बाय बाय। ये देखो, अब डंपर में भी डालेंगी। ये देखो, उठा रहे। वाह, ये इसके अंगूर दे देते हैं हम इसको, वरना ये रो देगा। ये देखो, जेसीपी ने इसके अंगूर भी इसको दे दिए। वाव। ओ ये देखो, ये तो हमारे ट्रैक्टर के फंस गया। चल इसको निकाल देते हैं। ओ नो, ये तो गिर गया। चल इसको उठा दिया। ओ उड़ गया। ये देखो, ओ ये तो दो गाड़ी चल रही है। ओ ये क्या कर रहे हैं, मेरे को तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। ओ ये आगे पीछे जा रहे हैं क्या। अच्छा, ये इधर जा रहे हैं ना। वाव,
ये देखो, वाव। मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।